सर्दी के मौसम में ठंडी हवा से कोल्ड एंड कफ रोकना मुश्किल हो जाता है। ट्राई करिए घर का पावरफुल तुलसी काढ़ा। इंग्रेडिएंट्स 4 to 5 तुलसी के पत्ते, 1 कप पानी, 1 स्मॉल पीस अदरक, 1 पिंच काली मिर्च, 1 स्पून शहद। कैसे बनाए इसे चलो जानते हैं। पानी को गर्म करें, तुलसी प्लस अदरक प्लस काली मिर्च डालें, 5 मिनट उबलने दें। थोड़ा ठंडा होने पर शहद डाल कर पिएं। फ़ायदा, कफ काम करे, गाला सूत करे, इम्यूनिटी बढ़ाए, बॉडी को वार्मथ दे।